अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि मेरे व्लॉगिंग के सिलसिले का ये चौथा व्लॉग है। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ एक रोड साइड कैफे इन दम्माम। ये रोड साइड कैफे मौजूद है राका के एरिया में। आप दम्माम ड्राइविंग स्कूल से लेफ्ट टर्न लेते हैं टुवर्ड्स कोस्टल हाईवे तो आपको ये पड़ेगा आपकी राइट साइड पे। एक बहुत ही छोटा सा मोबाइल रेस्टोरेंट है और नाम है इसका द एग्जिट ट्रक। बहुत ही खूबसूरत सा एक पॉइंट था, मैंने सोचा कि आपको दिखाया जाए। तो मैं आपको व्यू दिखाता हूँ, इसका डे टाइम का व्यू और इसका नाइट टाइम का व्यू कैसा ही लगता है और इसका एरिया क्या एक्जैक्टली लोकेशन क्या है आपको देखने से अंदाजा हो जाएगा। तो आइए व्यूअर्स आपको दिखाते हैं द एग्जिट ट्रक। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मकसद थोड़ा सा मेरा ये भी था कि आज मेरे हो गए हैं 200 सब्सक्राइबर कंप्लीट। So right now today I just completed my 200 subscribers, so I want to thanks all those people who subscribe to my channel and they are sharing my videos. So I am hoping for the future your kind support and वो लोग जो अभी तक सो रहे हैं, जो मेरे दोस्त बाप मेरे शेर अभी तक जागे नहीं है, मैं चाहूँगा कि उनको भी कि वो जाग जाएं क्योंकि ये 200 का टारगेट मैंने अचीव किया है विद इन 30 डेज़ एंड आई होप कि विद इन 3 to 4 मंथ्स मैं 1000 को कवर कर सकता हूँ। और 1000 सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होगा अगर आपकी सपोर्ट होगी। कोशिश मेरी ये कि मेरे कंटेंट से आपको शर्मिंदगी ना हो, अच्छी से अच्छी चीज़ें आपके लिए लेकर आऊँ, चाहे वो मसाजिद के ब्लॉग्स के बारे में है और चाहे वो अदर ब्लॉग्स के बारे में है। तो चलिए मैं आपकी सपोर्ट का मुंतज़िर रहूँगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का व्लॉग। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा।